ओ भाई पागल हो क्या हुआ है? वो तो मैं पूछिए तो नाली मेरे नाल आके लड़न ला पे तो तू क्यों उधर लेच मार है की ताई क्यों? पागल है अस्सलाम वालेकुम मित्र सज्जनों, मैं इसरार। उम्मीद आप ठीक ठाक होंगे। यार आज का हमारा प्रैंक है जी अच्छी वाला। तो हम लोगों के पीछे जाके यानी अच्छी करेंगे, पानी फेंकेंगे उनके ऊपर। ये पानी है डिटोल वाला पानी है, तो जी उनके पीछे जाके मारेंगे, देखेंगे क्या लोग करते हैं। तो आपने कहीं से स्किप नहीं करनी, पूरी वीडियो देखनी है। अंकल गुजर जाएं पहले। तो जी अंकल गुजर ही हैं। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें और यार कमेंट में बताएं हम कैसी वीडियो बना रहे हैं। लेकिन आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। है की ताई की होया भाई? पागल है की होया? है की ताई यार नीचे आई सी बज गई है। तो पहले मुंह कर नाच है तू पागल है तू यार जुकाम लगा है यार, की हो गया? है पागल है की है नाक लगा है। चाचू भी दसना नाक लगा है ना? नाक लगा है भाई, मैं झूठ बोल, मैं क्यों करा? तेरी शर्ट है, मैं क्यों साफ करा? मैं मारी है यार चाचू है ना। भाई नाक लग गया, साफ कर लो भाईजान, नाक लग गया, साफ कर लो। ओ भाई पागल हो क्या हुआ यार? यार ये क्यों मेरे पे चीख मार रहे हो? यार नौजी आई है आपको अक्ल नहीं है? नाक साफ यार ना। क्या लगा? नाक लगा है साफ। यार साफ हो गया, आपको अक्ल नहीं है? मजाक के अलावा ना। यार जाओ यार। कर रहे हो साइड में, साइड में हो आप मेरे से। यार नाक लगा है, साफ लगी कर। रहने दो, आप मैं साफ कर लूंगा। की कीती यार? नीचे आई सी। नहीं नीचे की ना मतलब साढ़े उत्ते नीचे कर यार मेरे नीचे आई ना मारती है। की हो गया यार? ਅਸੀਂ ਪਾਗਲ ਹੈ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨੀਚੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪਾ पागल है तू की होया? है कि छेक क्यों मारी हो? किन्ने मारी है? भाईजान समझाओ यार इसे। नहीं की समझाओ, तू नीचे का बदल मार किन्ने मारी है? किन्ने मारी है की कीता इत्ते? नक लगा ही साफ कर। नक लगा ही साफ कर। क्या हुआ? मेरी अच्छी करते हैं किथे यार? मैं की मैं भाई तोड़ गिल्ली करती है अगे मैं नो दाजी दाजी मैं किथे नीचे, मैं तो हवा ही जमारी नहीं। दाजी क्यों गुस्सा कर रहे जे यार? मैं तेरा मुंह तोड़ देना, मैं तुम दस की होया? मैं की काम कीता? नीचे आइए। यार देखो भाई मजाक करता है कितना बड़ा मैं आ की हो गया? की कर रहा की होया? की कीता है यार नीचे आइए मारती। ये साफ कर। मैं क्यों करा? तेरा नाके में कर यार, तू बाल है बंदा पूछे की बाल है? यार साफ कर। नक लगा ही साफ। यार तू की है? तू साफ कर। और मेरी शर्ट क्यों फाड़ रहा है तू साफ कर है की है? जा चाचा। यार भाई पागल है क्या? की होया भाई? है ये कीता है? की कीता? नक लग गया यार तू पागल यार, मेरे नीचे मारे पागल है यार। पता नहीं यार। मारे गए यार सारी नोजी लग नहीं यार, वो मेरी यार बंदा कर दिया यार। यार नीचे आई, नाक लगा, साफ कर लो। सॉरी भाईजान यार, सॉरी यार ये क्या किया यार? ये देख भाई पीछे हो यार, पागल मांग लिया ना भाई ने। सॉरी भाईजान। पागल है तो हेलो की पागल है तू? क्या हुआ? पागल है जान मारी नीचे आई थी यार, मैं धूप से मैं बचपन में याद है आप लोग पढ़ते थे ऐसे। जान कर रहे हैं यार नीचे आइए, मैंने मार दिया। पागल तो नहीं? क्या बदतमीजी है? क्या हो यार? नाक जुकाम आया।
इकट्ठे होके करते हैं यार। यार नाक लग गया, साफ कर लो। नाक लग गया, ये इधर नहीं है, इधर है। क्या बदतमीजी है? क्या बदतमीजी किया? आपको मैं कह रहा हूँ आपका नाक लगा हुआ है। पागल ना हो तो। आपका नाक नहीं लगा, वो देखो नाक लग गया। देखो सही जाओ डॉक्टर का इलाज कराओ जा। यार भाई नाक लगा है यार जा यार काम कर। यार नाक लगा है, मैं कह रहा हूँ, वो देखो नाक नहीं तो लगा। लगा रहने दे, तुझे नहीं लगा? तो इसलिए कह रहा हूँ साफ कर लो। पागल ना हो तो। ये देखो यार क्या किया इसने। नाक लग गया यार, आया पागल हो आप? नाक लग गया आपके। तो आप पागल हो? क्या पागल है? नीचे ये मार दिया यार, क्या हो गया? इधर क्यों मारी है? इधर कहाँ मारी भाई? मैंने इधर मारी है यार आप देख के तो करो ना यार। यार। मैं सड़क से गुजर रहा हूँ, नाक लग गया, नाक साफ करो। अजीब हो यार, आप ये हरकत है पागल हो करने यार। वाली। क्या किया मैंने? नीचे आई है। क्या हुआ यार? नीचे आई है और नाक लग गया उधर। थोड़ा सा नीचे यार, थोड़ा सा नीचे लगा। मजाक यार, थोड़ा सा नीचे लगा है भाई। यार इधर तो देखो, नाक का नाक। बस आप कर लेता हूँ। तुमने नाक, आपने पहले चीख क्यों मारी है? यार आ रही थी। साइड में नहीं होके मार सकते यार। तूने नाक कटवा दिया, नाक साफ कर ले। नाक कटवा दिया, आप जाओगे कहीं और नाक कटवाओ अपनी। तेरे घर वालों ने मुझे कहा था ये नाक कटवाएगा। मैं कटवाऊं या ना कटवाऊं, आपको क्या है? ये दे नाक लगा, साफ आप कर अपने घर वालों की नाक कटवा रहे हो। भाई। लगा रहने दो यार। तुम्हारे ऊपर नीचे मारेगा यार नीचे आ गई यार, मार दे। तो साफ कर मैं क्यों साफ कर रहा हूँ? शर्ट है, मैं क्यों करा? यार आपने नीचे क्यों मारी यार उधर मुंह कर ओए शर्ट होती है, मैं क्यों मारा? मैं आपसे कह यार रहा हूं आपने साफ हमारी करो। तरफ क्यों किया है? यार भाई साफ करो, मैंने कहा, मैंने ऐसे मारी है। आज वो आ गई है मुझे। नहीं यार, तो आप हमारे ऊपर करेंगे आप। साइड में हो जाना। क्यों साइड पर हूँ? मेरी मर्जी, मेरी सड़क है। मैं आप हमारे ऊपर करोगे। क्या करूँगा? साफ करो यार, मैं आपसे प्यार से ये बात चेने डाल के बंदा डॉन नहीं बन करूं। जाता। की बात नहीं, आप साफ मेरे करो राह इसको। जाते मुझे बस आ गया भाई नीचे। क्या है भाई मैं कह रहा हूँ साफ यार? करो। देख नाक लगा है ना, बता ना नाक लगा है या नहीं? भाई साफ कर, मैं तेनू कह रहा ये मैं क्यों कराऊँ? दी शर्ट है ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਾਫ ਕਰੋ ਇੱਕ ਦਫਾ पागल भैया, नक लगा है इन्हू? ਓ ਯਾਰ ਸਾਫ ਕਰੋ लगा है, उत्ते लगा है। नक लगा यार है आपने क्यों किया फिर ऐसा? यार। जा अभी मेरा दिमाग खराब ना कर ਭਾਈ ਹੈਲੋ ਇੱਧਰ यार। यार आज ना मुझे लगा मेरा दिमाग खराब हो नहीं। हाथ लगाऊंगा, मैं दोनों हाथों से पकड़ूंगा। आप साफ नाक करो। लगा है, नाक उतार, लगा रहने दे नाक यार उतार। साफ करो भाई, आपसे कह रहा हूँ मैं। यार आप उधर यार इन्हू समझा, मेरा भी दिमाग भाई, खराब कर रही। नक लगा है या नहीं दसना? ਲੱਗਾ ਪਾਣ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ। साफ कर। चाचे ने की क्या? मैं क्यों साफ करा भाई? तेरी शर्ट। ओ भाई गल सुनो, भाई गल सुन भाई। प्रैंक वीडियो बना रहे हैं, की हो गया? तेरा नहीं है लिक्विड कीता इंज यार। जानदे यार। की हो गया? तूने हथी पै गए हैं। वो गड्डी च कैमरा यार कि नहीं लगा है, नहीं लगा है। ए ला मैं साफ कर देना, कैसी गल है, हाथ ला दे हुन। आज ओ नो की गल है? फिर मार की कर? ओ यार चाचा की हो गया? आ की कीता यार, साफ कर। मैं अगे साफ नहीं कीता ही। साफ कर दो। नक लगा है, साफ कर। नक लगा है यार। यार तेरे नक तेरा मेरा नक पे है, तू क्या की है? नक तेरा लगा नहीं है। नक ए देख, तुम्हारी नक ही तू लगा नक है। कटवाता मेरा। साफ कर यार। तू आज मेरा नक कटवाता साफ कर, यार चाचा की हो? साफ तू कर, नक कटवाता मेरा। जा जा भाई अमी साफ कर। की है साफ कर। तेरा नक मैं क्यों करा साफ? यार तू नहीं मारी, मैं तो नहीं मारी। ਐਵੇਂ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ। साफ कर यार। ਜਾ ਬਾ साफ कर। ਓਏ ਤੇਰਾ ਨੱਕ ਤੂੰ ਨੱਕ ਹੀ ਕਟਾਤਾ। ਜਾ ਯਾਰ, ਕਿਆ ਕੰਮ ਕਰ ਆਪਣਾ। ਜਾ ਯਾਰ, ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੈਨੂੰ। ਐਵੇਂ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਨੱਕ ਲੱਗਾ ਹੀ ਸਾਫ ਕਰ। ਨਾ ਤੇਰੇ ਨੱਕ ਹੈਗਾ ਵੇ, ਨੱਕ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਯਾਰ ਭਾਈ ਨੀਚ ਨਿਕਲ ਗਈ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਕਿਉਂ ਨਿਕਲ ਗਈ? ਉੱਤੇ ਕਾਹਦੇ ਗੱਲੋਂ ਕੀਤੀ? ਤੂੰ ਸਰਕ ਤੋਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚੱਲ, ਮੈਨੂੰ ਸਰਕ ਹੀ ਚਾਹੀਏ। ਮੈਂ ਮਾਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰੀ ਸੀ। ਕਿਹਨੇ ਨਿਚ ਮਾਰੀ ਹੈ? ਇਹ ਨਿਚ ਮਾਰਨਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੁੰਦਾ? ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਲੜਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। नहीं तो तू क्यों उधर निच मारी है? ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪ੍ਰੈਂਕ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਉਹ ਕੈਮਰਾ ਗੱਡੀ ਉਹ कीड़ा वड्डा हो गया, शर्म तो आंदी नहीं। ਯਾਰ ਮੈਂ ਨਿਚ ਮਾਰੀ ਹੈ ਇੱਧਰ ਭਾਈ ਦੇ। नहीं मैं निच लिया के मारी सू। ਨਿਚ ਮੈਂ ਮਾਰੀ। तो तेरी इतने लाल और फट गए मैं। ਭਾਈ ਗੁੱਸਾ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ? ਡਟੋਲ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਜੇ, ਡਟੋਲ ਵਾਲਾ ਜੀ। ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੋ ਯਾਰ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਲੱਗਾ ਹੈ ਨਾ ਭਾਈ ਤੂੰ ਉਹਦਾ ਸਾਫ਼ ਆਪਣਾ ਕਰ ਨੱਕ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ ਨੱਕ ਲੱਗਦਾ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ? ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਨੱਕ ਲਾਤਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਣਾ ਨੱਕ ਲੱਗਾ, ਮੇਰਾ ਨੱਕ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਨੀਚੇ ਕਿਉਂ ਮਾਰੀ ਯਾਰ? ਹੈ। ਆਪਣਾ ਲੱਗਾ ਆਪਣਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤੂੰ ਪਾਗਲ। ਯਾਰ ਤੂੰ ਨੀਚੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਮਾਰੀ? ਸਾਫ ਕਰ, ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਕਰ।
यार भाई गुस्सा क्यों कर ਕੀ रहा है? ਗੁੱਸਾ ਜੋ ਕਰਨ ਡਿਆ ਵਾ ਨਿੱਚ ਕਾਦੇ ਗੱਲ ਮਾਰੀ जा भाई अपने ध्यान जा, अल्लाह भला करे, ध्यान अल्लाह भला करे जा। ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਨਿੱਚ ਮਾਰ ਤੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਿੱਚ ओ चल जा अभी हुन जा भाई, मेहरबानी। ਜਾ ਪਰਾਂ ਹੱਥ ਕਰ फिर मैं कहना जा यार, ਜਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਜਾ मैं जा रहा हूँ, तू ना जा साइड पे हो जाओ यार। गुस्सा करे ये है, अपना लिक्विड ये दे। पता नहीं क्या है इसमें। नहीं डिटोल है यार, ये दे डिटोल। साइड पे लेके जाओ यार ये लिक्विड आप। क्या हो गया यार? वो दे, वो कैमरा लगा है यार, क्या हो गया यार? गुस्सा तू कर रहा है यार। क्या बात मिलती है यार आ गया यार, क्या हो गया यार? यार गुस्सा ना करो, भाई साहब। ये स्प्रे है, प्रैंक शूट कर रहे हैं। वो सामने कैमरा, पानी ये लिक्विड है, डिटोल वाला ये दे सोम। हाथ ला देना। गल सुन चाचा, की हो गया? अच्छा साहब ए डिटोल वाला पानी है वे की हो गया? तू मैनू कुटन लग गया। यही करना है हरकत मैं केड़ी कर रहे हैं? और की ਉਹ ਵੇ ਉਹ ਗੱਡੀ 'ਚ ਕੈਮਰਾ। ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮਜ਼ਾਕੀਆ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ ਯਾਰ, ਕੀ ਹੋ ਹਾਲ ਹੋ ਗਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਯਾਰ? ਉਹ ਹੱਥ ਹੁਣ ਲਾ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਯਾਰ? पागल है क्या? ਕੀ ਹੋਇਆ? की कर रहे हैं? ਨਾਕ ਲੱਗਾ ਸਾਫ साल ਕਰ। नाक लगते पहले भी लाता तू ਕਿੰਨੇ ਲਾਇਆ? तू लाया ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਨੱਕ ਲੱਗਾ? पहले नक तेरा नाक ही मैं वाट देना ना पैड़ा। यार पागल इसमें ना, आगे क्या ये मजाक हो रहा है कि अरे नीचे आ रही है। वो एक ही यार है। मेरी गल सुनने भाई, ए पानी रिकवर्ड की हो गया ये था। देखो यार वो सामने कैमरा है, वो दे। क्या हो गया यार? तू भी ना ला दे अब। ਅੱਛਾ ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਭਾਈ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿ ये तूने निच क्यों मारी भाई यार मेरी मर्जी, मैनू नीचे आई है। ਲੈ ਮਰਜ਼ੀ लोई मैनू एक नीचे साजी नीचे आ नहीं जाती। ਭਾਈ ਤੇ ਕਿਸੇ तू ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ नीचे आएगी तू कंज मारेगा। ਖਾਣਾ ਮਾਰ ਭਾਈ जरा मार के हाँ बस। तो नहीं ਸਾਡੇ पागल ਸੁਟੇਗਾ ਯਾਰ ਸਾਫ਼ कर यार गुस्सा क्यों कर रहे हो भाई? नहीं क्या भाई तेरी मेहरबानी साफ़ कर यार नीच नहीं मारी, ये है ये लिक्विड है यार। क्या हो गया? ये दे, ऐसे किया डिटोल वाला पानी है यार। क्या हो गया? तू उधर निच लाई है जान दे। वो गाड़ी के अंदर कैमरा, वो दे, वो हाथ ला दे अब जा यार, निच लगाई है। पागल है क्या? ये तो पोलर कार कह रहे हो आप। पागल है क्या तू? अच्छा भाई गलती हो गई जो। गलती हो गई यार, दो बारी मारी तूने, एक बारी मैं कुछ किया नहीं। दो बार ही नहीं मैंने मारी, मैंने तो ऐसे किया है। भाई बात सुनो यार, बात सुनो। ये देखो, एक मिनट, ये देखो, ये डिटोल है, चेक करो। प्रैंक शूट कर रहे हैं, बहुत रक्त के पीछे कैमरा है। कहाँ नाक आपका लगा है ना? आप खुद ही तो कह रहे हो यार। सैर पर कहाँ पर मारता है यार? नीचे आ रही थी, मार दिया। नाक लगा है, नाक साफ कर लो। यार करो ना साहब, मैं क्यों करूं? मैं क्यों करूँ? गंदे खुद ही साफ कर। इधर आओ। हाँ क्यों लगाया इधर? किसने लगाया? आपने लगाया और किसने लगाया? ये तेरा नाक नहीं लगा, मैंने लगाया। हाँ, पीछे तो आपने लगाया ना। कहाँ पीछे? पीछे भी नाक होता है। साजी नाक लग गया ये चीज आती है। ਸਾਡਾ ਖੂਨ ਸੁਕਾਤਾ सारी नाक लग गया ये पीछे। भाई यार प्रैंक वीडियो बना रहे हैं यार, क्या हो गया? ये देखो, ये लिक्विड पानी है, वो सामने गाड़ी में कैमरा है यार।